हेलो गाइस, टेक्निकल लेक्चर में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बोलूँगा, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना। मैं जानता हूँ आप सब्सक्राइब कर देंगे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Realme 3 मोबाइल के बारे में कि इस पर रिंगटोन कैसे लगाएं। सिंपली है, कुछ ज़्यादा नहीं है, आपको अपनी सेटिंग ओपन करनी है और उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है। उधर आप नीचे देख सकते हैं, इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर रिंगटोन सिम 1 रिंगटोन पे क्लिक कर दीजिए। इधर आपको काफ़ी सारी मिल जाएंगी और इधर आपको सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स, आप इधर जाके अपनी फाइल से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जो आपको लगानी हो वो आप लगा सकते हैं। बस सिंपली इतना ही है। आप ऐसे अपनी मोबाइल Realme 3 मोबाइल की रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, जो चाहें आप लगा सकते हैं। Thank you guys, and please like and share, and please subscribe. Thank you.